मुंबई लोकल ट्रेन के यात्रियों के लिए बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है। भारतीय रेलवे ने दी बड़ी राहत, जहां पे कोरोना को रोकने के लिए प्लेटफॉर्म टिकट का रेट 50 रुपये कर दिया गया था। वहीं अब प्लेटफॉर्म टिकट का रेट घटाकर 10 रुपये वापस कर दिया गया है। वहीं आपको बता दें कि मुंबई वासियों के लिए एक और अच्छी खबर निकल कर आ रही है। मुंबई लोकल में फर्स्ट क्लास यात्रा को सस्ता बनाने के लिए आंदोलन शुरू हो गए हैं। जनवरी में रेल मंत्रालय से अंतिम फैसला आने की उम्मीद है। ऐसे में एसी लोकल के किराए में कमी के संकेत मिल रहे हैं। इसी बीच मुंबई नगर निगम बीएमसी के चुनाव अगले साल होंगे। इसी पृष्ठभूमि में यात्रियों को राहत देने का फैसला जनवरी में किया जाएगा। एसी का लोकल किराया कम होने से यात्रियों को काफ़ी राहत मिलेगी। स्थानीय द्वारा प्रथम श्रेणी की यात्रा भी सस्ती होने की संभावना है। मुंबई रेलवे विकास निगम के सूत्रों ने बताया कि अंतिम फैसला रेल मंत्रालय करेगा। आप देख रहे थे सिटी समाचार। महाराष्ट्र और मुंबई से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।